बबलू के पापा के पैरों में बहुत सारे छाले पड़ चुके थे। जब बबलू ने यह देखा तो वह बहुत दुखी हो गया। फिर वह एक फावड़ा उठाकर दौड़ता हुआ बाहर निकल पड़ा। वह एक नदी के किनारे पहुंचा और वहां एक बहुत बड़ा गड्ढा खोद दिया। उस गड्ढे में उसने बहुत सारे मांस के टुकड़े डाल दिए। मांस की गंध से वहां बहुत सारी मगरमच्छ आ गईं और मांस खाने के लिए वे सब गड्ढे में गिर गईं। ये देखकर बबलू बहुत खुश हो गया और जोर जोर से हंसने लगा। फिर वह एक बड़ा सा बम लाया और उसे मगरमच्छों से भरे गड्ढे में फेंक दिया और वहां से भाग गया। अब बबलू को बहुत सारी मरी हुई मगरमच्छें मिल गईं। वह उन्हें लेकर घर पहुंचा। घर आकर उसने मगरमच्छों को काटा और उनकी खाल निकाल ली। फिर वह एक सिलाई मशीन लेकर बैठ गया और अपने पापा के लिए जूते सिलने लगा। जब जूते बनकर तैयार हुए तो बबलू ने वह अपने पापा को दिए।